हेलो दोस्तों, मैं आर के मीणा आपके अपने यूट्यूब चैनल आर के एम टेक इन्फो पर आप सभी साथियों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, सूचना सहायक परीक्षा होने के बाद आप सभी को इंतजार है सूचना सहायक भर्ती परीक्षा की आंसर की कब तक जारी होगी। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा कब तक परीक्षा की आंसर की जारी करेगा, इस सब के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, मैंने आंसर की जारी होने के बाद मास्टर प्रश्न पत्र और आंसर की से आपके प्रश्न पत्र और ओमार सीट को कैसे मिलान करना है, इसके बारे में उसको विस्तृत रूप से सरल और आसान भाषा में बताया है। उस वीडियो को आंसर सीट जारी होने के बाद मिलान करने से पूर्व एक बार जरूर देखें, क्योंकि कई अभ्यर्थी सही तरीके से प्रश्न पत्र को आंसर सीट से मिलान नहीं कर पाते हैं और उसमें कई बार प्रश्न उत्तर की गणना गलत कर बैठते हैं। लेकिन जब रिजल्ट आता है तो नतीजा कुछ और ही होता है। इसलिए इस वीडियो को एक बार जरूर देखें। दोस्तों, सूचना सहायक परीक्षा 21 जनवरी को आयोजित हुई थी। आज लगभग सप्ताह भर से अधिक का टाइम हो गया है, लेकिन आंसर की अभी तक नहीं जारी हुई है। साथियों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा का 1 माह के अंदर फाइनल आंसर की जारी कर देता है। अतः सूचना सहायक परीक्षा की आंसर की भी बोर्ड द्वारा अतिशीघ्र ही जारी करेगा। जहां तक सूचना सहायक भर्ती परीक्षा की आंसर की फरवरी के प्रथम सप्ताह में जारी हो जाएगी। लेकिन दोस्तों, आप सभी ने विभिन्न कोचिंग संस्थानों द्वारा जारी आंसर की से अपने प्रश्न पत्र को मिलान कर लिया होगा, जिससे आपको मोटा मोटा आइडिया मिल गया होगा कि आपके कितने प्रश्न 150 में से सही हो रहे हैं। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा यदि किसी एक दो प्रश्नों पर संशय होगा तो उसे डिलीट करेगा और हमेशा कोचिंग संस्थानों के आंसर की और बोर्ड की आंसर की में 4-5 प्रश्नों के उत्तरों में भिन्नता होती है। इसलिए बोर्ड द्वारा जारी आंसर की को आप अंतिम और सही आंसर की माने। इसके बाद बोर्ड द्वारा जारी आंसर की में किसी प्रश्न में आपको कोई उत्तर गलत लगता है तो उसके लिए बोर्ड में 100 रुपये का शुल्क जमा कर आपत्ति दर्ज करवाई जा सकती है। दोस्तों, ये सब तो थी आंसर की के बारे में जानकारी। फाइनल आंसर की जारी होने के बाद ही फाइनल कट ऑफ व टाइप टेस्ट के लिए क्या रहेगी कट ऑफ, इसके बारे में जानकारी सही तरीके से मिल पाएगी। इसलिए आंसर की जारी होने का इंतज़ार करना चाहिए। और दोस्तों, किन अभ्यर्थियों को टाइप टेस्ट की तैयारी अभी से शुरू कर देनी चाहिए? साथियों, जिन अभ्यर्थियों की जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी में 60% के लगभग और एससी और एसटी में 50%, एमबीसी की 55% और टीएसपी की 40% से अधिक नंबर ऑफ परसेंटेज बन रही है, उन सभी अभ्यर्थियों को टाइप टेस्ट की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। क्योंकि दोस्तों, जब तक सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी नहीं हो जाता तब तक आप सभी को उम्मीद रखनी चाहिए कि आप सभी टाइप टेस्ट के लिए पास हैं। इसी के साथ दोस्तों, जो सूचना सहायक भर्ती परीक्षा की तैयारी 1 साल से कर रहे थे, उनके लिए इस भर्ती परीक्षा की तैयारी का फायदा और मिलने वाला है। क्योंकि राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा सूचना प्रौद्योगिकी और संचार विभाग के लिए प्रोग्रामर भर्ती 2024 और निकाली गई है, जिसके फॉर्म 1 फरवरी से भरे जाएंगे। इसलिए दोस्तों, आपकी यह तैयारी प्रोग्रामर भर्ती में आपको बहुत काम आने वाली है। ऐसे मानो आपकी 50 से 60% तैयारी प्रोग्रामर की हो चुकी है। अब आपको 40% तैयारी और करनी है और आपको डायरेक्ट गजेटेड पोस्ट पे भर्ती होने का मौका मिलेगा। इसलिए दोस्तों, उस भर्ती का आप विशेष फोकस रखें और उसकी तैयारी साथ के साथ करते रहें। धन्यवाद दोस्तों। इसी प्रकार के सूचना सहायक व अन्य भर्ती परीक्षाओं के संबंध में नवीनतम व ताज़ा अपडेट, सूचना सहायक भर्ती परीक्षा की आंसर की व इससे संबंधित अन्य जानकारियों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल व टेलीग्राम ग्रुप आरकेएम टेक इन्फो को ज्वाइन कर लें और वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन प्रेस करके रखें, जिससे नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्रभाव से मिल सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।